कि नहीं? आम का जो जूस है ना वो बहुत जबरदस्त है। मैं रोजाना भाई के पास। आप हमारा नाम नहीं पूछेंगे? अरे आप बता दो यार अपना नाम, आपका नाम क्या है? हाय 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 कुल्फी पढ़ना सारा नाते अली अली पढ़ना जमाना सारा नाते अली अली। हाँ जी भाई, छोटे भाई। हाँ जी, हम लंगड़ा भड़क से हैं। बहुत हम ये नहीं, पीछे किधर से? आप पीछे से? हम पीछे मुल्तान से। दुनिया किसी के प्यार में तेरी माँ का भोलापन, तेरी बहन की चूक। ਤੁਸੀਂ ਲੋੜੀ ਹੋ? नहीं ये लोड़ी है, लोड़ी उत्तों नस जाते हो? नहीं यार, भैंसा नला रहे थे आप, क्या कर रहे थे? स्टूडेंट बंदा हूँ मैं, आपको पता है। मैं जब से 18 घंटे सोऊं ना, मेरी नींद नहीं पूरी। लाडी बच्चा है, लाडी है। मैं भाई दस रहा, मैं जिस दिन पहले दिन फोन लिया, मैंने 4 महीने हो गए ने फोन ले। अच्छा, मैं आज तक बैलेंस नहीं कराया। सिमा कहता ला जुत्ती लवा तो लाग अगे जावा, इंज कह नहीं पीछे पारी कर पारी ऐसे। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू अनदर व्लॉग। अच्छा जी, आज का दिन फिर तकरीबन ख़त्म होने वाला है। सो कर उठे हैं, तो अभी हम जा रहे हैं अली भाई के घर से। तो ये थोड़ा ही बनेगा व्लॉग, लेकिन इंशाल्लाह आप हमारे साथ रहिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। ये साथ हंस रहे हैं। चलो यार, ठीक है यार, हम चलते हैं और इंशाल्लाह व्लॉग चलता रहेगा, इस तरह आता रहेगा। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। और चलो यार अली हसन भाईजान, भाईजान आप तो घर बैठो, हमने किधर जाना है? चलो चलो जी भाईजान, तुसी पानी पी लो, निकलिए फिर। चाबी मेरे पास ऐ तुसी सियाने बंदे, एक गड्डी सियाने बंदे नहीं चलानी है। हाँ जी बिल्कुल है, बस एवं ना कोई 5 मिनट वास्ते मैं सियाना यार। हमारे पास में एक सबसे समझदार आदमी है, यकीन कर रहे हो, उसका नाम है हमाद हसन, लेकिन उसका निकनेम है सोनू। सोनू गद्देदी। ये बैठा। चलो जी भाईजान, खेत लो पानी जरा पीना जी। रुक जाऊँ जाया ही करना पानी, तू पी के की करना? जाया ही करना। हूं तक खाता पीता भी तो जाया ही कीता है ना यार। उठे रोड में रुक जाऊँ फिर यहाँ से कहाँ घर जाओगे फिर? भाई अभी हम जाएंगे अमून भाई के पास, उससे लैपटॉप का वो जो मसला है वो सॉल्व करवाएंगे, उसके बाद फिर देंगे घर को। मैं पहले इसको छोड़ूंगा, ये जो खंडों का इसको छोड़ो। नहीं मेट्रो नहीं, इसको घर तो मेट्रो पे छोड़ देना। क्वार्टर पे भाईजान छोड़ के आऊंगा। मेट्रो पे छोड़ देना। चलो यार, चलो मैं क्या निकालिए हसन फिर। ओके भाई, शुक्रिया यार आपका, आपके आने का बहुत शुक्रिया। मिलते रहेंगे यार। वो कल वाले लड़के जो थे ना, अच्छा टाइम पास हुआ उनके साथ, लेकिन आज वो नहीं आए। कोई नहीं, फिर बुला लेंगे हमको। नहीं, असल रात लेट गया ना, इसलिए। चलो जी हमारे साहब, चलो चलो चलो। सियाना बंदा आगे आवे ना। चलो निकलो बाहर। हाँ जी। यार सारा दिन साहिल भाई का और अली भाई का इंतजार करते रहे हैं, इनको कॉल भी की थी, लेकिन ये अब आए। अब शाम होगी, अब हम निकलने लगे हैं घर से, अली भाई के घर से निकलने लगे हैं। तो ये भाई आ गए हैं कि हम आ गए हैं अभी। अब हमारे लिए क्या हुक्म है भाई? अब इनके लिए यही हुक्म है कि भाई आप घर जाइए और हमें भी जाने दो। क्यों जी भाईजान? हाँ जी, हाँ जी। नहीं, ये कौन सा टाइम है? आप क्यों आए आप? सर ये टाइम आने का टाइम है ना। नहीं भाईजान, अभी देखो टाइम कितना हो गया। टाइम देखो आपको, मैं आपको बताता हूँ। देखिए टाइम आप अपने मोबाइल से दिखाओ। आप देखें, देखो देखिए ना, भाई 6:30 हो गए हैं और अब आप आ रहे हो। अब क्या हो सकता है? मेरी बात सुने, देखिए बंदे की मजबूरी होती है। अब मैं रात का पास गया हूँ, अब मेरी मजबूरी थी यार। कौन सी इनकी मजबूरी है? मैंने सोना होता है यार। भैंसा नला रहे थे आप, क्या कर रहे थे? स्टूडेंट बंदा हूँ मैं, आपको पता है। मैं जब से 18 घंटे सोऊं ना, मेरी नींद नहीं पूरी होती। 18 घंटे? अच्छा, साइंस कहती है 7 घंटे 8 घंटे, और ये भाई 18 घंटे पे चल रहे हैं। नहीं, हम डबल ट्रिपल साइंस मानते हैं ना। अच्छा नहीं अली भाई, आप क्या कह रहे हैं? आप बताओ आप ये। अच्छा यार अली भाई, साहिल भाई, ठीक है यार, चलिए असी अली भाई दो यार। चलो जी उठो। ठीक है भाई जी। हाँ अच्छा जी, शुक्रिया, खुदा हाफिज। आप आए बहुत लेट आए, इसके लिए हैं भाजी। तुसी भी जफ्फी पा लो, आ जाओ लागे होके जरा मिल लो। ठीक है अली हसन, ओके यार। हाँ ठीक, चल भाई तू तो मेरे नाल ही है। ठीक है यार। हाँ ठीक है, शक्ल तेरे नाल ही जानी है। ਇਹ ਸ਼ਕਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੰਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੈ। यार बहुत अच्छा आपका टाइम स्पेंड हुआ। हाँ बहुत अच्छा टाइम गुजरा। आप भी बहुत अच्छे टाइम पे आए और बहुत जल्दी आए आप। हाँ नहीं, ये मैं भाई को बात करना चाहता हूँ एक। नहीं ਇਹਨੂੰ 2-4 जुगता ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ। जुगता मार ला साजी बस चलाते ਜਾਂਦੇ जी? नहीं ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਤਰਦਾ, ਇਹ ਬੱਸ ਤੇ ਚੜਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ट्रेन से ਲੱਤ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਪੌੜੀਆਂ ਲੱਤ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? नहीं ਉੱਤੋਂ ਲੱਤ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? नहीं ਤੇ ਫਿਰ ਮਗਰੋਂ ਵੀ ਲੈ ਜਾਓ, ਹੈ ਮਗਰੋਂ ਵੀ ਲੈ ਜਾਓ।
ਉੱਤੋਂ ਰਹਿਣ ਉੱਤੋਂ ਲਸਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਉਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਓਏ ਇਹ ਡਬਲ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਉਤਰੇ ਛੱਤ ਥੱਲੇ ਲੱਗ ਛੱਤ ਤੋਂ ਉਤਰੇ ऐसा कुछ थले लथण वाला चक्कर ही नहीं है शराबे ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਚੜ ਜਾਈਦਾ ਫਿਰ ਫਿਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਤੇ ਗਲੇ 'ਚ ਚਾਹੀਦਾ ਗਲੇ 'ਚ ਕੀ ਫਸਿਆ ਖਾਂਸੀ ਹੋ ਗਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਚੜੀਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਗਲੇ 'ਚ ਫਸ ਹੀ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਓਏ ਆ ਕਿਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਯਾਰ ਇਹ ਡਬਲ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਨਾ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜੀਦਾ ਨਾ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜੀਦਾ ਹਵਾ ਦਾ ਦਬਦਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਹਵਾ ਤਾਂ ਸਾਹ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹਦੀ ਤੇਜ਼ ਹਵਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਭੈਣ ਯੋਗਨਾਟੋ ਇਹ ਬਾਜੀ ਦੀ ਸੋਚ ਫਿਕਰ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਲੰਡਨ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਕੈਡਬਰੀ ਦੇ ਲੋੜੀ ਹੋਏ ਮਾਰ ਚੱਕ ਮਾਰ ਤੁਸੀਂ ਲੋੜੀ ਹੋ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲੋੜੀ ਹੈ ਲੋੜੀ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਬਿਠਾ ਦੇਈਏ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਿਠਾ ਦਿਓ। मेरी के शमकार से मेरा लंदन जाना छूट गया ਓਏ ਮੇਰਾ ਲੰਡਨ ਜਾਣਾ ਛੂਟ ਗਿਆ ਅੰਨੀ ਦਿਆ ਬੰਦੇ वो फिर कहता ना कि तेरी माँ का भोलापन तेरी बहन की चूड़िया तेरे बाप का लंदन में है बिजली। ਓਏ ਬੜੇ ਬੇਸ਼ਰਮ ਹੋ ਯਾਰ ਇਹ ਡਬਲ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਨੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੁਲੂਕਾਰੀ ਕਰੋ ਗੁਲੂਕਾਰੀ ਨਾ ਕਰੋ गाओ करो ना। हाँ चलिए ठीक है यार चलिए चौरी ठीक है यार ओके नेक्स्ट टाइम मैं हम तो ना आगे मिला। ठीक है चौरी हाँ ठीक है आलिया सन ठीक है यार हम चलें बहुत हो गया अच्छा भाई ओके जी यार अल्लाह हाफिज चक्कर लगाना हाँ इंशाल्लाह। अब हम जा रहे हैं अमून भाई के पास जिससे अपना वो करना था लैपटॉप का थोड़ा इशू था काम था वो करवाना था यार। एक बार करवाया वो खराब हो गया है दूसरी बार करवाया वो फिर वही मसला आ गया। एक बार विंडो हो रही थी तो उसका फिर वही उसका जो स्क्रीन थी ना वो डेड होगी बंद होगी। अब देखते हैं इंशाल्लाह क्या होता है। बाकी बात भाई अपनी जगह आप लाहौर का माहौल देखो कैसा यार क्या बात है क्या कमाल व्यू है ठीक है। हाँ जी आवाज साहब सोनू साहब ये हमारे सोनू साहब जी हेलमेट की चुमी किवें ਲਈ ਦੀ ਹੈ हेलमेट की चुमी किवें ਲਈ ਦੀ ਹੈ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਇਫਤਖਾਰ ਠਾਕਰ यार जरा दसो यार जरा मैंने बड़ी मुश्किल हो रही है। ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਦੱਸੋ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹੈਲਮਟ ਤੇ ਚੁੰਮੀ ਕਿਵੇਂ ਲਈ ਦੀ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਹੈ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਕਮੈਂਟ ਤੇ ਦੱਸੇ ਮੇਰੇ ਚੁੰਮੀ ਕਿਵੇਂ ਲਈ ਦੀ ਹੈਲਮਟ ਤੇ ਹੈਲਮਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਣਾ ਤੇ ਚੁੰਮੀ ਵੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਆਹੋ। दुनिया की फीके प्यार में जन्नत से कम नहीं हो दुनिया की फीके प्यार में जन्नत से कम नहीं एक दिल रुबा है दिल में जो एक दिल रुबा है दिल में जो फूलों से कम नहीं हो दुनिया किसी के प्यार पानी नहीं आना सारा ना दे अली अली पड़दा जमाना सारा ना दे अली अली मौला अली दा नारा बजदा गली हर गली ओ बजदा गली गली पड़दा जमाना सारा ना दे अली अली पड़दा जमाना सारा ना दे अली अली हर मुश्किल हल कर देता हो बली आंदा है बली पड़दा जमाना सारा ना दे अली अली पड़दा जमाना सारा। हाय ਇੱਥੇ ਰੋਕ ਦੇ ਕੁਲਫੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਕੁਲਫੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈਣੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਕੁਲਫੀ ਲੈ ਕਿ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੋਤਲ ਪੀਣੀ ਕੁਲਫੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਕੁਲਫੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਕੁਲਫੀ ਲੈ ਲੈਣੇ ਆ ਚੱਲ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਲਓ ਜੀ ਕੁਲਫੀ ਆ ਗਈ ਚਲੋ ਜੀ ਹਮਾਦ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਲਫੀ ਲਓ ਜੀ ਕੁਲਫੀ ਖੋਲੋ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਖੋਲ ਕੇ ਦਿਓ ਇੱਕ ਹੱਥ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਖੋਲਾਂ ਖੋਲ ਲਾ ਟੁੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਦੇ ਨਾ ਹਾਏ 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 ਕੁਲਫੀ ਫੜਨਾ ਥੱਲੋਂ ਖਿੱਚ ਓਏ ਹੋਏ ਜੰਮੀ ਪਈ ਹੈ ਯਾਰ ਓਏ ਜੰਮੀ ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਕੁਲਫੀ ਵੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋ ਜੀ ਕੁਲਫੀ ਵੇ ਸੁੱਤੀ ਸੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੈ
ਇਹ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਖੜੀ ਕਰ ਲਈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਯਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇ ਜੰਮੀ ਪਈ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਾਲੀ ਬਾਰੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਏ ਅਮਾਦ ਸਾਹਿਬ ਜੂਸ ਪਿਆਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਹੁਣ ਹੈ ਜੂਸ ਪਿਆਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਸ਼ੇਕ ਪਿਆਣਾ ਸ਼ੇਕ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੇਕ ਪੀਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਪਿਆ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਆ ਵੈਸੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਚਪੇੜਾ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ੇਕ ਪਿਆਣ ਲੱਗਾ ਸ਼ੇਕ ਪਿਆ ਦੇ ਫਿਰ ਚਪੇੜਾ ਬਾਅਦ ਚ ਮਾਰ ਲਈ ਚੱਲ ਆ ਲਿਆ ਚੱਲ ਕਰਾ ਲੈ ਸਾਜੀ ਇੱਕ ਨਾ ਕੇਲਾ ਤੇ ਸੇਬ ਦਾ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹੈਲੋ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕਰਨੀ ਇੱਥੇ ਪੈ ਹਾਏ ਸਾਜੀ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਜੀ ਮੁੰਡਾ ਯਾਰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਮੁੰਡਾ ਚੰਗਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਪਹਿਲੇ जूस पीना भाई ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਯਾਰ ਜੂਸ ਪੀਣ ਨਹੀਂ ਆਏ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਤੇ ਜੂਸ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਆ ਯਾਰ आपको खिलाएं ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜਾਨੀ ਪਿਆਣੀ ਦੋਸਤ ਕਰ ਦੇ ਯਾਰ ਕਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਾ ਦੇ ਦੱਸ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੀ ਸਰ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੇਲਾ ਸੇਬ ਇਹ ਭਾਈ ਵਾਸਤੇ ਛੱਡੂ ਫਲੇਵਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਾਨੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੇਲਾ ਸੇਬ ਕਰ ਦੇ ਛੱਡੂ ਫਲੇਵਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਭਾਈ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੇਲਾ ਸੇਬ ਕਰ ਇਹਦੀ ਤਬੀਅਤ ਵੇਖ ਲੈ ਤੈਨੂੰ ਫਲੇਵਰ ਇਹਨੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਦੇ ਦੇ ਇਹ ਕੇਲਾ ਹੀ ਦੇ ਦੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਇਹ ਮੈਂ ਤੇ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਅਚਾਨਕ ਇਹਨਾਂ ਮੁੰਡੇ ਰੈਂਡਮਲੀ ਮਿਲੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਛੋਟੇ ਭਾਈ हाँ जी हम लंगड़ा भड़क से हैं बोस हम ये नहीं पीछे किधर से आप पीछे से हम पीछे मुल्तान से हैं बोस मुल्तान से हाँ जी और आप छोटे भाई हम भी मुल्तान से आप भी मुल्तान से और आप छोटे ये मेरे कजन है से आप तीनों कजन है आपस में हाँ जी आपस में हाँ, कजन है ठीक है बिल्कुल और ये भाई आपके रिश्तेदार हैं दुकान वाले नहीं ये भाई हमारे दोस्त हैं अच्छा वैसे दोस्त हैं हाँ जी हाँ ठीक है हम मुल्तान से हैं, हम लाहौर आए हुए हैं गैस का कारोबार है हमारा आप कितनी देर से इधर लाहौर में शिफ्ट हो गए हैं पूरी फैमिली है या आप अकेले हो फैमिली है बिल्कुल फैमिली हमारी विद फैमिली इसे 3 साल हो गए इसे 8 साल हो गए मुझे 6 साल हो गए लाहौर में आए हुए अच्छा चलो ठीक है आप मुझे जानते हैं नहीं जानते नहीं जानते क्योंकि मैंने अभी स्टार्ट किया हाँ जी। ज्यादा देर नहीं नहीं जानते हाँ। थे आप हमारा नाम नहीं पूछेंगे अरे आप बता दो यार अपना नाम आपका नाम क्या है फरहान है इसका नाम मदनी है इसका नाम शाहिद अच्छा इसका नाम शाहिद है हाँ जी आपका नाम फरहान फरहान और आपका नाम छोटे मदनी मदनी भाई माशाल्लाह प्यारे नाम है बच्चों के हमाद भाई का जूस आ गया है ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੇਲੇ ਸੇਬ ਦਾ ਇਹ ਇਸ਼ਤਾਰੇ नहीं जनाब ਤੁਸੀਂ प्यार हो तो ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ जनाब ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਆਂ ਵੀਰੇ अच्छा जाएगा यार टेस्ट अच्छा लेकिन एक गाढ़ा नहीं है नहीं थिक नहीं है जिਵੇਂ होना चाहिए ना थिक होना चाहिए नहीं, आम का जूस जो है ना थिक नहीं है। आम का जो जूस है ना वो बहुत जबरदस्त है मैं रोजाना भाई के पास आता हूँ रोजाना पीता हूँ लेकिन यार ये गाढ़ा नहीं है इसको गाढ़ा होना चाहिए था ना ये देखो पानी की तरह हिल रहा है गाढ़ा केला भाईजान ज्यादा गाढ़ा करता है नहीं आप ज्यादा गाढ़ा होते हैं भाईजान ठीक है भाईजान अब आप इतना फोर्स कर रहे हैं तो हम मान जाते हैं मानने में क्या अगर रोड डालेंगे ना हाँ से गाढ़ा सगना हो गाढ़ा रोड होता है ना हाँ वो जब अब इसका तो हमें नहीं पता यार हम घर में भी बनाते हैं तो गाढ़ा बनता है यार ऐसा तो नहीं है घर में हम कुछ भी ऐसा नहीं डालते लेकिन अच्छा बनता है क्यों छोटे भाई सही बात है पर लेकिन ये फिर बाजारी चीज है कुछ तो फर्क आता है ना दूध में घर में और बाजार में लेकिन चलो ठीक है यार माशाल्लाह अच्छा है अच्छा ठीक है अब कह दिया ठीक है यार अच्छा है माशाल्लाह यार अच्छा सेटअप लगाया हुआ है आपने छोटा सा सेटअप है अच्छा घर आगे आप देखते हैं आगे फातिमा छोटी क्या कर रही होगी एकदम से ओए मेरा बच्चा फातिमा मिली इधर मामू ओए इधर देख इधर ओए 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 इधर आ जा मिली कर ऐसे पानी दो ऐसे इधर लो पानी कर ऐसे मिली इधर आ इधर सोनू भाई के पास जाएगा सोनू मामू किधर है इधर आ मिली आ जाओ मिली करो आ जा ना पारा बच्चा है इधर पानी आए लाडी बच्चा है लाडी है फातिमा किधर है पानी करो ऐसे मिली भी करो ऐसे हो पानी ऐसे पानी करो ना आप करो पारा बच्चा ये देखो पारा बच्चा अच्छा जी हम सारा आज घूम फिर कर वापस आ गए अब हम आ गए अपने बच्चे के पास फातिमा के पास घर आ गए तो उम्मीद करते हैं आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों के साथ शेयर करिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह निगहबान।